बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं दीवान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दीवान मेडिसन। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे आगमिंटन सिरप प्लेन और आगमिंटन सिरप डीएस के बारे में। ये सिरप किस बीमारी में आते हैं, ये किस इसके क्या क्या फ़ायदे हैं और ये बच्चों के लिए कैसे इस्तेमाल होते हैं और बड़ों के लिए कैसे इस्तेमाल होते हैं। तो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी आने वाली सारी वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो वीडियो शुरू करते हैं। आगमिंटन सिरप एक ग्लेक्सो वेलकम कंपनी का सिरप है। ये आगमिंटन सिरप को अमोक्सिक्लेव फार्मूले में एक पाउडर शेप में सिरप आता है जो चेस्ट के लिए, गले के लिए, बुखार के लिए बेहतरीन सिरप है। और आगमिंटन सिरप एक दो पावर में आता है। आगमिंटन सिरप 156.25 आता है और एक आता है 312.50 में आता है। वो डीएस होता है, ये प्लेन होता है। आगमिंटन सिरप नज़ले, ज़ुकाम, बुखार के लिए बेहतरीन सिरप है। आगमिंटन सिरप ज़ख़म के लिए भी बेहतरीन सिरप है। आगमिंटन सिरप ज़ख़म, फोड़े, फिंसी, जो छोटी छोटी फिंसी होती है उसके लिए भी बेहतरीन है। बच्चों के लिए बेहतरीन, अगर दाने निकले हैं, फिंसी निकली है या फोड़े निकले हैं या कोई ज़ख़म वग़म हो गया उसके लिए भी ये बेहतरीन सिरप है। ये आगमिंटन सिरप इतना महंगा नहीं है, 192 रुपये का है। और आगमिंटन डीएस सिरप है, इसकी भी अपन डोज की बात करते हैं आगे चल के। आगमिंटन सिरप डीएस सिरप बड़ों के लिए आता है और सादा सिरप प्लेन सिरप बच्चों के लिए आता है। आगमिंटन सिरप चेस्ट के इन्फेक्शन के लिए भी बेहतरीन है। अगर आपने सिफेक्साइम में, एजिथ्रोमाइसिन में सिरप पिलाए हैं, वो फ़ायदा नहीं करें तो आप आगमिंटन पिलाएं। आगमिंटन पिलाएं या इसके फार्मूले सेम फार्मूले में केलामुक्स आता है, बोश कंपनी, वो पिलाएं या आगमिंटन पिलाएं। आगमिंटन ग्लेक्सो वेलकम का सिरप है, ये बेहतरीन सिरप है। और आगमिंटन सिरप सर्जरी के इन्फेक्शन में, जैसे अपन सर्जरी कराते हैं बच्चों की, कोई भी छोटी मोटी सर्जरी हो या बड़ों के लिए भी सर्जरी होती है उसके लिए भी आगमिंटन सिरप बेहतरीन सिरप है। इन्फेक्शन हो, दर्द हो, उसके लिए भी ये बेहतरीन सिरप है। ये नज़ला, ज़ुकाम, बुखार के लिए भी बेहतरीन है। गला ख़राब हो, चेस्ट ख़राब हो, उसके लिए भी आगमिंटन सिरप बेहतरीन सिरप है। और आगमिंटन सिरप एलर्जी की वजह से जो दाने हो जाते हैं या ददरी हो जाती है, ददरी जिस पे ज़ख़म हो जाते हैं उसके लिए भी ये बेहतरीन सिरप है। और अगर आपको नज़ला, ज़ुकाम, बुखार हैं तो इसके साथ आप ले सकते हैं कालपोल सिरप। कालपोल सिरप भी एक, आपको पता है, पैरासीटामोल सिरप है, पैरासीटामोल फार्मूले में एक सिरप है। वो भी एक ग्लेक्सोस्मिथक्लाइन कंपनी का भी सिरप है। वो ले सकते हैं आप। वो पेन और फेवर के लिए बेहतरीन सिरप है। उसके साथ साथ पेनाडोल भी है, पेनाडोल लिक्विड, वो भी बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, दोनों के लिए हो सकता है। उसके साथ साथ अगर आपको ज़ख़म है, आप ज़ख़म के लिए दे सकते हैं, इन्फेक्शन के लिए या कोई सर्जरी के इन्फेक्शन के लिए आप दे रहे हैं आगमिंटन सिरप, तो आप इसके साथ बिरोफिन लें। बिरोफिन दर्द भी ख़त्म करेगा, सूजन भी ख़त्म करेगा और बुखार भी कम करेगा। अगर आप ज़ख़म और इन्फेक्शन के में ले रहे हैं आगमिंटन तो उसके साथ बिरोफिन आप सिरप लें। और अगर आपको नज़ला, ज़ुकाम, बुखार है या बुखार दर्द है तो उसके नहीं कम हो रहा है बुखार, तो उसके आगमिंटन के साथ तो आप लें पेनाडोल सिरप या कालपोल सिरप। और कालपोल पेनाडोल की इतनी कोई कीमत नहीं है, 100 रुपये का सिरप है, 104 रुपये का। कालपोल सिरप है 83 रुपये का। और आगमिंटन सिरप के साथ आप ये दोनों लें, आप इंशाल्लाह आपको रिज़ल्ट मिलेगा। कालपोल सिरप और पेनाडोल, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार। और अगर चेस्ट की इन्फेक्शन है, चेस्ट इन्फेक्शन है, गले में इन्फेक्शन है, गला ख़राब है, तो उसके साथ आप बिरोफिन भी ले सकते हैं, क्योंकि बिरोफिन दर्द, बुखार, सूजन दोनों तीनों के लिए हैं। इसके साथ आप आगमिंटन लें। और अब बात करते हैं इसके डोज़ की। डोज़, अगर आपके बच्चे की उम्र 1 साल से 4 से 5 साल तक है तो आप आगमिंटन सादा प्लेन सिरप लें और कालपोल या पेनाडोल या बिरोफिन कोई भी सिरप लें जिसका 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम दे सकते हैं।
और अगर 4 से 5 साल से ऊपर है बच्चे की उम्र तो आप आगमेंटन डीएस सिरप दें, 1 चमचा सुबह 1 चमचा शाम डीएस सिरप 312 वाला, और ब्रोफिन दे सकते हैं या पेनाडोल या कालपोल कोई भी आप दे सकते हैं। उन्हों का भी 1-1 चमचा 3 दफ़ा दें। इन्हों का पैरासीटामोल और आइबुप्रोफेन में 3 दफ़ा दें 1-1 चमचा, और एंटीबायोटिक को अमोक्सिक्लिन में कोई भी सिरप हो या आगमेंटन सबसे बेहतरीन मेरे ख्याल से है, उसका 1-1 चमचा सुबह शाम दें। आपको इंशाल्लाह फ़र्क नज़र आएगा और रिज़ल्ट देगा इंशाल्लाह।